जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में मंगलवार को दो अलग अलग स्थानों पर बादल फटने की घटनाओं ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। सरतल के गैन क्षेत्र और मच्छीपाल इलाके में हुए इन क्लाउड बर्स्ट के बाद कई जगहों पर अचानक बाढ़ जैसे हालात बन गए और सड़क संपर्क प्रभावित हो गया। घटनाओं के तुरंत बाद जिला प्रशासन हरकत में आया और प्रभावित क्षेत्रों में राहत एवं बहाली कार्य शुरू कर दिए गए। सड़कों से मलबा हटाने के लिए मशीनरी तैनात की गई, जबकि प्रशासन लगातार स्थिति पर नजर बनाए हुए है। अधिकारियों के अनुसार फिलहाल किसी भी तरह के जान माल के नुकसान की कोई सूचना नहीं है। एहतियात के तौर पर लोगों को नदी नालों और संवेदनशील जल स्रोतों के आसपास जाने से बचने की सलाह दी गई है। इसी बीच केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भी घटनाओं की जानकारी मिलने के बाद किश्तवाड़ के डीसी पंकज शर्मा से बात कर हालात का जायजा लिया। उन्होंने बताया कि पहला क्लाउड बर्स्ट सरथल के गैन क्षेत्र में और दूसरा मच्छीपाल इलाके में दर्ज किया गया। प्रशासन राहत और बहाली कार्यों में जुटा हुआ है, जबकि मौसम विभाग की चेतावनी के बीच लोगों से सतर्क रहने और प्रशासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करने की अपील की गई है। और कुछ नहीं आता है।